दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग बेंजीन डाइजीनियम साल्ट्स के सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस को स्टडी करेंगे। बेंजीन डाइजीनियम जो साल्ट्स होते हैं ये इसको कहते हैं हम लोग ये बेंजीन है, फिनाइल है, CCH5N2+ और ये Cl इसके साथ में सॉल्ट जुड़ा हुआ है। यही एक सॉल्ट्स है जिसका रिएक्शंस को हम देखेंगे। बेंजीन डाइजीनियम सॉल्ट्स होते हैं, इसमें दो तरह के रिएक्शंस होते हैं। एक रिएक्शन के एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन वो होता है सब्स्टिट्यूशन ऑफ नाइट्रोजन बाय एन एटम और ए ग्रुप ऑफ एटम्स, या तो फिर सिंगल एटम से उसका नाइट्रोजन का सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा, या जो N2 का जो सब्स्टिट्यूशन होगा, जो N2 का सब्स्टिट्यूशन होगा, या फिर ग्रुप ऑफ एटम्स Z से होगा। Z एक ग्रुप ऑफ एटम्स है, उससे सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। N2Cl बाहर हो जाएगा और या तो Z इसको स्थान पर लेगा या फिर इसके आप कोई भी एटम ले सकते हैं। जैसे कि सॉल्ट है, डाइजीनियम सॉल्ट है N2Cl, हमने Z डाला तो ये कि पूरा N2Cl N2+Cl- बाहर हो गया और Z इज रिप्लेसिंग दिस N2Cl। तो इस तरह से ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। दूसरा तरीका है कि इट रिएक्ट्स विद द अनदर बेंजीन डेरिवेटिव्स, कोई भी बेंजीन डेरिवेटिव्स के साथ में ये सॉल्ट रिएक्ट करता है एंड इट फॉर्म्स एंड एजो कंपाउंड। एजो कंपाउंड का मतलब ये कंपाउंड होता है NN डबल बॉन्डेड कंपाउंड होते हैं, ये होता है। और इस तरह के रिएक्शंस को हम कहते हैं ये एजो कपलिंग रिएक्शन से, कपलिंग रिएक्शन से कहते हैं। और इस कपलिंग रिएक्शंस में इसका नाम है एजो कपलिंग रिएक्शंस। तो ये हो गया आपका डाइजीनियम सॉल्ट। और इस डाइजीनियम सॉल्ट में अगर हम कोई भी अनदर बेंजीन डेरिवेटिव ले, इस बेंजीन में एक वाई ग्रुप लगा हुआ है और इसके वाई ग्रुप लगाने से ये जो सॉल्ट है N2 है, तो ये जो डायरेक्ट जो N2 इसके पारा पोजिशंस पे सीधे अटैक करता है। नॉर्मली इसके पारा पोजिशन पे अटैक करता है। अगर ऑर्थो पोजिशंस पे अगर पास पोजिशन एम्प्टी है, नॉट ऑक्यूपाइड है, तो पहले पारा पे करेगा, अगर ये ऑक्यूपाइड है तो फिर ऑर्थो पे करेगा। तो ये पारा पे करता है यहाँ पर N2Cl है कि नहीं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा रिएक्टिव ग्रुप्स है, पॉजिटिव चार्ज इसकी रिएक्टिविटी इसके पारा पे अटैक करती है। अटैक करने के बाद में ये कंपाउंड बन जाता है, एजो कंपाउंड बन जाता है। ये एजो कंपाउंड है, ठीक है। इस कंपाउंड को हम ब्लूम स्ट्रैंड फार्मूला भी कहते हैं, ArN ट्रिपल बॉन्ड -NX-। तो ये N प्लस चार्ज है और X पर माइनस चार्ज है, इसको ब्लूम स्ट्रैंड फार्मूला भी कहते हैं। तो इस तरह से हमें एजो कंपाउंड मिल जाता है। चलिए इसका मैकेनिज्म को हम देखेंगे। प्रिपरेशन ऑफ बेंजीन डाइजीन सॉल्ट, डाइजीन सॉल्ट बनता कैसे है। तो इसके लिए हम लेते हैं प्राइमरी एरोमेटिक अमीन्स। इस एरोमेटिक अमीन्स का नाम है एनिलीन। तो एनिलीन को सोडियम नाइट्राइट प्लस HCl एट 0 डिग्री सेल्सियस से लो टेम्परेचर पर रिएक्शन कराते हैं, या फिर HNO2 लेते हैं जिसका आपस में रिएक्शन से HNO2 बन जाता है, वो भी लो टेम्परेचर पर रिएक्शन कराते हैं, तब ये सॉल्ट बेंजीन डाइजीन सॉल्ट हमें मिलता है। कैसे मिलता है, इसके मैकेनिज्म क्या है। हाँ, सो पहला मैकेनिज्म है कि NaNO2 से हमें बनता है नाइट्रोसोनियम आयन। कैसे बनता है देखिए, ये NaNO2 पहले स्प्लिट होकर Na+ से NO2- में कन्वर्ट हो जाता है। अब जो NO2 है एसिडिक मीडियम में, चूँकि हमने एसिड लिया है, एसिडिक मीडियम में बन जाता है HNO2 हो गया। HNO2 फिर एसिडिक मीडियम में जिसका ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है इस हाइड्रोजन पे अटैक करके ये H2O ऑक्सीजन, ये पॉजिटिव चार्ज हाइड्रोनियम आयन बन जाता है, पॉजिटिव डेवलप हो जाता है। एंड व्हेन ये पॉजिटिव चार्ज इज डेवलप ओवर हियर, तो ये जो नाइट्रोजन ऑक्सीजन का बींड है, जो बॉन्ड है, इट बिकम्स योर वीकस्ट एंड विल कम्स आउट एज ए वाटर हो जाता है। तो ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है, ऑक्सीजन के पास में अभी भी दो लोन पेयर है। नाउ नाइट्रोजन बिकम पॉजिटिव, सो जो लोन पेयर है दिस विल अटैक ऑन दिस नाइट्रोजन, क्योंकि व्हेन वाटर इज एलिमिनेटेड नाइट्रोजन विल गेट द पॉजिटिव चार्ज, सो लोन पेयर ऑन द ऑक्सीजन विल अगेन अटैक ऑन द नाइट्रोजन टू कंप्लीट द ऑक्टेट। इसको कहते हैं नाइट्रोसोनियम आयन। तो इस तरह से नाइट्रोसोनियम आयन में जाता है। दिस इज स्टेबल एंड दिस इज एन इलेक्ट्रोफाइल। दिस इलेक्ट्रोफाइल विल अटैक ऑन द एनिलीन। तो व्हाट इज द स्टेप 3? स्टेप 3 में देखेंगे। सो हमने बनाया था NO विथ एनिलीन, तो ये एक एनिलीन है। एनिलीन में लोन पेयर है। नाउ दिस इज एन इलेक्ट्रोफाइल, तो लोन पेयर विल अटैक ऑन द इलेक्ट्रोफाइल। सो इलेक्ट्रोफाइल जैसे अटैक करेगा आफ्टर ऑन अटैकिंग, सो दिस विल गेट द पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, यहाँ पर आपको हो जाएगा। एंड आफ्टर पॉजिटिव चार्ज व्हाट विल हैपन, हाँ, सो ये पॉजिटिव हैपन, सो द बॉन्ड बिटवीन नाइट्रोजन हाइड्रोजन इज बिकम्स वीकन। सो अगर वीकन हो जाएगा तो दिस पॉजिटिव चार्ज विल बी रिमूव्ड। ये रिमूव हो जाएगा तो इट बिकम्स योर NN डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। अब NO इज ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, सो व्हाट विल हैपन, दिस विल अगेन अटैक बाय द दिस पाइल अटैक बाय द एसिडिक मीडियम, दिस इज H+। सो H+ अटैक करेगा तो ये बनेगा ये बॉन्ड, तो इट बिकम्स योर OH। यहाँ देखिए OH बन गया है। एंड व्हेन बिकम्स OH, सो दिस लोन पेयर्स विल अगेन ट्राई टू कपल विद दिस नाइट्रोजन, and when couples with nitrogen so it become positive charge. जैसे ही positive charge it will develops, so what will happen immediately, this hydrogen with the nitrogen bonds becomes weaker and it comes out.
again OH will take one more proton from the this solutions and becomes OH2. OH2 will comes out as a living groups, और जैसे living group बन जाएगा तो this N2 this lone pair so nitrogen will again give nitrogen electron to this nitrogen, because nitrogen is more electronegative. फिर नाइट्रोजन भी इसी तरह से वो ऐसे बनेगा तो इट बिकम्स ए पॉजिटिव चार्ज. सो इस पॉजिटिव चार्ज, दिस पॉजिटिव चार्ज ऑन नाइट्रोजन, दिस होल ग्रुप इज कॉल्ड एज डाइजोनियम आयन, एंड दिस इज वेरी वेरी reactive. It can be isolated, and this is able to form the salt. So this is the whole mechanism to formation of this diazonium salts. So now we'll see the different type of reactions of benzene diazonium salt. Reactions of the benzene diazonium salts. So it undergoes a variety of reactions for preparing the substituted aromatic compounds. Substituted aromatic compounds के लिए ये बहुत सारे reactions में चला जाता है, and nitrogen is acting as a living group and is replaced by the another atoms and groups. So let us see the all reactions. ये हमारा डाइजोनियम आयन है, और डाइजोनियम आयन में इफ़ यू यूज़ द वाटर यूज़ करेंगे तो सीधा N2 बाहर निकल जाए, इट इज रिप्लेस बाय द OH. अगर KI करेंगे तो ये बन जाएगा आयोडोबेंजीन, N2 बाहर हो जाएगा. HBF करेंगे तो ये N2 इज रिप्लेस बाय द फ्लोरीन. इसको कहते हैं बाल्ज स्कीमान रिएक्शंस. अगर यहाँ पर CuCl करेंगे, CuBrCN, तो हमेशा क्लोरो, ब्रोमो और साइनोबेंजीन मिलेगा. दिस इज कॉल्ड एज सैंडमेयर रिएक्शंस. इफ़ यू आर डूइंग H3PO4 तो सीधे ये बेंजीन में कन्वर्ट हो जाएगा. अगर CuHCl करेंगे तो इट बिकम्स ए क्लोरोबेंजीन. CuHBr तो ब्रोमबेंजीन. दिस आर द कॉल्ड गार्डरमान रिएक्शंस. वेरी यूजफुल रिएक्शंस. एंड इफ यू यूजिंग द हाइड्रोजनेशंस, अगर सिर्फ हाइड्रोजन से करेंगे तो ये बन जाएगा हाइड्रोजीन, और SnCl2HCl और सोडियम सल्फाइड, किसी भी केस में ये हाइड्रोजीन बन जाएगा. इफ यू यूजिंग द C6 दिस वन H बेंजीन प्लस NaOH, तो उस केस पे बन जाएगा वो डाइफिनाइल, विच इज कॉल्ड एज अ Gomberg reaction. Gomberg reaction. So diphenyl is called as the Gomberg reaction. So these are the different type of reactions done by this diazonium salt. So now we'll do some practice, some questions, how we can form this aniline to this 1,3,5 tribromobenzene. So this is an aniline and you have to form this tribromobenzene. So पहले anilines के साथ में हम reaction कराएंगे किसका, Br का. तो जब Br का reaction कराएंगे तो definitely Br will be placed by all the places. तो ये हो गया आपको NH2 and Br will be attached at the ortho and para and यहाँ पर bromine. एंड आफ्टर दैट इफ़ यू गिव द डायोटाइजन रिएक्शन, तो डायोटाइजन करेंगे तो इसको हमें हटाना होगा क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन है. तो यू डू NaNO2, देन नेक्स्ट इज HCl एट 0 डिग्री सेल्सियस. तो इस केस में क्या होगा आपका, ये तो हो जाएगा आपका N2Cl में कन्वर्ट हो जाएगा. दिस इज कन्वर्ट इनटू, this is Br, this is Br and this is Br and this will turn into N2Cl. this is the plus, this is the minus. ठीक है. अब इसके बाद में डेफिनेटली इफ़ यू यूज़ द H3PO3, सो ये तो पूरा का पूरा रिप्लेस हो जाएगा. यू विल गेट द नेक्स्ट कंपाउंड, दैट इज दिस इज द Br, दिस इज द Br एंड दिस इज द Br एंड दिस इज रिप्लेस बाय द अगेन योर हाइड्रोजन. ठीक है. और उसके बाद में आपको मिलेगा N2 एंड नेक्स्ट आपको मिलेगा ये NaCl आपको फिर से मिल जाएगा. तो इस तरह से यू विल गेट द प्रोडक्ट. सो वी गॉट दिस प्रोडक्ट, दिस वन. नाउ विल सी इन दिस केस हाउ कैन वी गेट मेटा डाइब्रोमोबेंजीन. सो मेटा डाइब्रोमोबेंजीन के लिए पहले इसका नाइट्रेशन करना होगा. सो फर्स्ट यू डू नाइट्रेशन, सो इन प्रेजेंस ऑफ H2SO4. H2SO4 के प्रेजेंस में नाइट्रेशन करेंगे तो यू विल गेट द कंपाउंड नाइट्रो कंपाउंड. सपोज नाइट्रो कंपाउंड हमें यहाँ मिला. अब इसको हम फिर से इसके नाइट्रो कंपाउंड मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स, तो यहाँ पे हम ब्रोमिनेशन कर सकते हैं. तो विल डू ब्रोमिनेशन इन प्रेजेंस ऑफ FeBr3. FeBr3 इज लिविस एसिड. सो इसके मेटा पोजिशन पे हमें ब्रोमीन मिल जाएगा. ये हो गया NO2 और यहाँ पे हो गया ब्रोमीन, राइट. अब इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं रिडक्शन करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा एनिलीन में, और फिर बाद में फिर डाइटेशन कर सकते हैं. तो नाउ यू डू दिस वन Sn प्लस HCl. तो Sn प्लस HCl करेंगे तो दिस इज कन्वर्ट इनटू अंडरगो रिडक्शन. NO2 का पूरी तरह से कन्वर्ट होकर एनिलीन में कन्वर्ट हो जाएगा. दिस विल टर्न इनटू एनिलीन NH2 और यहाँ पर Br है. और इसी Br में अब फिर हम NaNO2 प्लस HCl करेंगे लो टेम्परेचर पर. सो इट विल कन्वर्ट इनटू सॉल्ट, दैट इज N2Cl. फिर से ये N2Cl बन जाएगा. N2Cl प्लस और ये माइनस और यहाँ पर Br है. अब इसके Br पर अगर हम यूज़ करेंगे, नेक्स्ट इज CuBr कॉपर ब्रोमाइड.
तो कंबाइन करेंगे तो Br कहाँ पे चला जाएगा, तो ये रिप्लेस हो जाएगा और हमें डाई ब्रोमो बेंजीन मिल जाएगा। Br विल बी कम दिस साइड और यहाँ पर Br तो पहले से लगा हुआ है। सो इन दिस वे यू विल गेट द मेटा डाइब्रोमो बेंजीन। Now we have benzene, and from benzene we have to form this product. So to form this product, which are the reagents should be taken to form this product? So let us solve this questions. So पहले इस ब्रोमीन्स का हम ब्रोमिनेशन कर देते हैं। सो अगर ब्रोमिनेशन करेंगे तो पहले Br2 और तुम आपका Fe Br3 इलविस कैटलिस्ट लेना होगा। सो इट विल अटैक, इसका ब्रोमिनेशन करेंगे तो दिस विल गिव द ब्रोमीन समवेयर हियर। अब इसके बाद फिर से इसका अगर हम नाइट्रेशन करते हैं H2SO4 में, सो दिस इज द ऑर्थोपायराडाइटिन ग्रुप। सो मेजर प्रोडक्ट इसके नाइट्रेशन के अपोजिट साइड में आ जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर सपोज दिस इज द Br और इसके पारा पोजिशन पर यहाँ पर NO2 का अटैचमेंट हो गया। अब NO2 को हम रिड्यूस कर देंगे, इसको कन्वर्ट कर देंगे रिडक्शन से। कोई भी एजेंट ले जैसे कि SN प्लस HCl ले लीजिए, या फिर आप ले सकते हैं जिंक प्लस HCl, ठीक है, और या फिर आप इसको हाइड्रोजन पेलेडाइड हाइड्रोजन ले सकते हैं। कोई भी आप ये तीनों में से कुछ भी लीजिएगा तो NO2 विल टर्न इनटू एनिलीन। सो ये कन्वर्ट हो जाएगा एनिलीन में। तो ये हो गया आपका NH2 और ये हो गया Br। अब इसको हम डाइटेशन मतलब कर सकते हैं, तो जब जो डाइटेशन करेंगे तो दिस विल कन्वर्ट इनटू NaNO2 प्लस HCl एट लो टेम्परेचर 0 सेल्सियस। तो डेफिनेटली दिस विल जो कन्वर्ट होगा, ये तो Br तो वैसे ही रह गया और ये कन्वर्ट हो गया N2Cl में। अब N2Cl को हम कार्बोक्सिलेशन में कन्वर्ट सकते हैं, तो पहले इसको COCl से ये रिएक्ट कराना होगा, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा Cn में और ये हो गया Br में, और इसके बाद फिर इसका हाइड्रोलाइसिस कर दीजिए, एसिडिक हाइड्रोलाइसिस, and this will turn into कार्बोक्सिलिक एसिड। इस तरह से ये प्रोडक्ट हमारा बन जाएगा। नाउ विल सी दिस वन इन दिस कंपाउंड। यहाँ से हमें OH और Cl बनाना है। तो OH Cl बनाने के लिए पहले क्या करना होगा, तो यहाँ भी हम हेल्प लेंगे, आपका नाइट्रेशन का हेल्प लेंगे। तो जब हम इसका नाइट्रेशन करेंगे NCl3 प्लस H2SO4, सो नाइट्रेशन में सबसे पहले ये तो हो जाएगा हमारा NO2 यहाँ पर इस्टेब्लिश हो जाएगा। फिर इस NO2 को हम यहाँ से Cl2 प्लस FeCl3 इसका क्लोरीनेशन कर देंगे। तो जब इसका फ्री एल्क्राफ्ट अल्काइलेशन होगा, NO2 इज द योर मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप। सो इसके Cl मेटा पोजिशन पर यहाँ Cl लग जाएगा, एक Cl आ गया। अब सिर्फ OH करना है, तो OH के लिए इसको हम डाइटेशन करना होगा। तो पहले इसको जिंक प्लस HCl से रेड्यूस करके इसको फिर एनिलीन में कन्वर्ट कर दीजिए। ये हो गया एनिलीन और ये हो गया Cl, और फिर इसके बाद ये डाइटेशन कर दीजिए Na2 प्लस HCl एट लो टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस। तो ये कन्वर्ट हो जाएगा हमारा N2Cl प्लस और माइनस में, और ये हो गया Cl। और जैसे इसका हम करेंगे हाइड्रोलाइसिस वाटर के पेस में, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा हमारा OH और ये Cl। तो इस तरह से हमारा ये प्रोडक्ट बेंजीन से OH और Cl में कन्वर्ट हो गया। तो इसकी आपको कुछ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी आपको ये सारा का सारा रिएक्शंस याद रहेगा। अब देखिए नेक्स्ट ग्रुप में, जैसे हमारे पास में बेंजीन है और बेंजीन के बाद में हमें COCH3 में कन्वर्ट करना है। उसके लिए हमें कौन सा रिएजेंट लेना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप ले लीजिए, हम ले रहे हैं यहाँ पर नाइट्रेशन N प्लस H2SO4। तो इससे क्या होगा, नाइट्रेशन से काफ़ी प्रोडक्ट मिलना आसान हो जाता है। तो इसको पहले NO2 ले लीजिए और फिर इसका फिर हाइड्रोजन और पेलेडाइज कार्बन से रिएक्ट करा दिए, तो NO2 पूरा की पूरा कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, एनिलीन में। देखिए डाइजेशन कितना इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। फिर इसके बाद NO2 प्लस ये आप ले लीजिए HCl एट 0 डिग्री सेल्सियस। तो ये पूरी एनिलीन एक सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाएगी N2Cl में, और उसके बाद फिर से आपको Cn लगा दिए, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका ये CuCN, यहाँ पे आ जाएगा आपका Cn। और इसी Cn में हम यूज़ कर देंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के CH3MgBr और उसका जब हाइड्रोलाइसिस करेंगे, तो ये पूरा जो रिएक्शंस है ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ये होगा आपका CO और CH3 में। तो पहले तो ये कन्वर्ट हो जाएगा COCH3, इसमें C के साथ में ट्रिपल बॉन्ड है, N है। तो पहले तो CONH2 कन्वर्ट हो जाएगा, बाद में CH3 लग जाएगा, तो बाद में OH बाहर हो जाएगा और CH3 के साथ जुड़ जाएगा। तो ये इसका पूरा प्रोडक्ट है। फिर देखते हैं हम लोग इस ग्रुप में कि इससे कन्वर्ट कैसे करते हैं।
यहाँ हमारे पास Cl है, Br है, आयोडीन है, बेंजीन से इसे कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले इसको नाइट्रेशन फिर डाइटेशन करना होगा। तो सबसे अच्छा मेथड है, इसको HNO3 से रिएक्ट कराइए H2SO4 के साथ में। तो इसका जब नाइट्रेशन होगा तो इट विल फॉर्म द नाइट्रेशन कंपाउंड, यहाँ पर NO2 ऐड हो जाएगा और उसके बाद फिर से इसका ब्रोमिनेशन कर दीजिए। सो ब्रोमिनेशन करने पर क्या होगा, Br2 प्लस FeBr3। जो हेलोजन लेते हैं उसी का ही लुईस कैटलिस्ट लेते हैं। तो इसके मेटा पोजीशन पर NO2 के मेटा पोजीशन पर Br अटैच होगा। अब इसको हम रिडक्शन कर देंगे तो एनिलीन बन जाएगा। तो उसके लिए हम बता चुके हैं, आप SN प्लस HCl या फिर जिंक प्लस HCl फिर हाइड्रोजन प्लस पेरिडाइज्ड कार्बन ले सकते हैं, तो कन्वर्ट हो जाएगा ये जो NO2 हो कन्वर्ट हो जाएगा एनिलीन में, और ये Br है। अब इसको हम NaNO2 नहीं, यहाँ पर देख सकते हैं कि NH2 और Br है, ठीक है। और हमें लेना है Cl और आयोडीन लेना है। तो हम सबसे पहले Cl लेंगे। तो Cl कहाँ पे अटैच करना होगा, इसके Br के अपोजिट पोजीशन पे। इसके अपोजिट पोजीशन पे हम यहाँ पर ले लेंगे Cl2 प्लस FeBr3, ठीक है। तो ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है। तो जब एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो ये आपके Br यहाँ पे चलाएगा, सॉरी Cl2, तो हम यहाँ पे लेंगे FeCl2 FeCl3 ले लेंगे फेरिक क्लोराइड। तो इसका क्लोरीनेशन हो जाएगा। जब क्लोरीनेशन होगा तो इसके ऑर्थो पोजीशन भी यहाँ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस होगा। दोनों एक्टिवेटिंग ग्रुप है, ये डीएक्टिवेटिंग एक्टिवेटिंग है, तो यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से Cl का इनपुट कम होगा और Cl का इनपुट यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन पर सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि एनिलीन इज मोस्ट एक्टिवेटिंग ग्रुप। तो ये NH2 हो गया और यहाँ पर Cl आ गया और यहाँ पर Br हो गया। अब यहाँ पे इसको आयोडीन में कन्वर्ट करना थोड़ा आसान होगा। तो इसके बाद हम NaHONO हम लिए नाइट्रिक एसिड 0 सेल्सियस में, तो ये कन्वर्ट हो गया डाइजोनियम सॉल्ट में N2Cl में, और यहाँ पर तो Cl है ही और यहाँ पर Br है ही। और उसके बाद यहाँ पर हम लेंगे पोटासियम आयोडाइड। तो उसके बाद जो हमें प्रोडक्ट मिलेगा उसके बाद आप ले लीजिए पोटासियम आयोडाइड। तो आपको सीधा सीधा यहाँ पर N2 बाहर हो जाएगा, ये बाहर हो जाएगा और Br Cl और आयोडीन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अब ये बेंजीन से हमें फ्लोरीन बनाना है, बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले इसका हम HNO3 से रिएक्ट कराइए प्लस H2SO4 से। तो जब H2SO4 से कराएंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किस में, नाइट्रिक एसिड में। और जब इसका हम कराएंगे ब्रोमीन प्लस सॉरी SN प्लस HCl, जब SN HCl कराएंगे यहाँ पर तो NO2 जो होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा किस में, NH2 में। और जब NH2 के बाद हम यहाँ पर HNO2 एट 0 डिग्री सेल्सियस डाइजेशन कराएंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किस में, ये होगा हमारा N2Cl में कन्वर्ट होगा, ठीक है। या N2 प्लस कह सकते हैं चूँकि Cl इसमें है, इसमें होगा। और बाद में हम BF4 कराएंगे, इसको कहते हैं बाल्ज स्कीमान रिएक्शन। सो दिस विल कन्वर्ट इनटू डायरेक्टली फ्लोरीन। सो इस तरह से हम बेंजीन से फ्लोरोबेंजीन को बना सकते हैं। सो नाउ यू हैव सीन इट हाउ द डाइटेशन रिएक्शन इज वेरी यूजफुल इन फॉर्मेशन ऑफ सो मेनी कंपाउंड्स।